Farooq. Shukriya, Chairman Sahab. Chairman Sahab, I'd like to join my fellow senators. Is vaqiye ki shadeed muzammat karti hoon. Itna bada sanya hua, itna sangeen mamla of an extrajudicial killing took place over here. Lekin, Mr. Chairman, jab dil pehle itna dukha hua hai, aur ranj hai, aur afsos hai, और उसमें जिस तरह से आज सेनेट की कार्रवाई का आगाज हुआ और जब गवर्नमेंट बेंचेस पे ट्रेजरी बेंचेस को रिक्वेस्ट किया गया कि हमें इस पे बात करनी करने दें तो नहायत अफसोस की बात है कि बहुत रिलक्टेंटली इतना बड़ा इससे बड़ा और क्या मामला हो सकता है चेयरमैन साहब और इतने बड़े वाक्य के बाद जिस रिलक्टेंट तरीके से बिजनेस एडवाइजरी कमेटी के रूल्स के पीछे छुपने के लिए आड़ लेने की कोशिश की गई और इस पे बहस ना करवाने का कहा गया आई एम एक्सट्रीमली डिसअपॉइंटेड एट दैट मिस्टर चेयरमैन और मिस्टर चेयरमैन बिफोर आई बिगिन अ शॉर्ट डिबेट ऑन दिस टॉपिक आई आईड ऑल्सो लाइक टू पॉइंट आउट ऑन फ्यू थिंग्स दैट वर हाईलाइटेड हियर बाय ऑनरेबल सेनेटर जावेद हियर फ्रॉम द अदर साइड उन्होंने शेर व शायरी तो बहुत अच्छी की और ही इज़ अ वेरी गुड ऑरेटर आई मस्ट से बट आई विश इन दिस केस शेर व शायरी अलोन And nare alone could have helped the situation. Unfortunately not, Mr. Chairman. Hamein kaha gaya ki hum iske upar politics na kare. Yakeenan, is pe politics bilkul nahi karni chahiye. But Mr. Chairman, aapke through I'd like to ask him, should he really be telling us the fact that our Prime Minister could not sleep one whole night because of this episode? Why? Is the Prime Minister of this country trying to win extra favors here? Unko to pure mahine ki unki neende ud jani chahiye, Mr. Chairman. Aur iske upar politics vaaki nahi karni chahiye. Yahan pe koi extra point scoring nahi honi chahiye is baat ke upar ki hamare Prime Minister sahab itne ranjida hain, itne afsurda hain ki unko puri ek raat neend nahi aayi, Mr. Chairman. Itna bada sanya hai, Mr. Chairman. मेरा बेटा 9 साल पहले यतीम हो गया था माई हस्बैंड पास्ड अवे बिकॉज ऑफ अ नेचुरल डेथ मिस्टर चेयरमैन एंड दैट नेचुरल डेथ वॉज सो हार्ड टू रिकनसाइल विथ एज अ मदर माई हार्ट गोज आउट फॉर दीज चिल्ड्रन मिस्टर चेयरमैन ये कोई नेचुरल डेथ नहीं है ऐसे तीन बच्चे जिनके माँ बाप को जिनकी बहन को उनकी आंखों के सामने खूना खून कर दिया जाता है छलनी कर दिया जाता है आई कैन नॉट बिगिन टू फैदम कि वो किस तरह अपनी जिंदगी यहां गुजारेंगे मेरी बाकी सेनेटर बहनों ने ये सही बात कही आई कैन नॉट इमेजिन मिस्टर चेयरमैन मैं जिसने अपने बच्चे के लिए मैं ढाल बनी एक माँ उसके लिए मौजूद थी और यहां आपके तीन बच्चे हैं तीन यतीम बच्चे उनको कौन संभालेगा कौन वो इमोशनल सपोर्ट उनको देगा दीज आर थिंग्स दैट वी कलेक्टिवली एज अ सोसाइटी नीड टू थिंक अबाउट और ना सिर्फ इस इंसिडेंट में बट और बेतहाशा ऐसे इंसिडेंट्स इस मुल्क में होते हैं जहां हमारे बच्चे फॉर वेरियस रीजंस टारगेट बनते हैं विक्टिम बनते हैं अब्यूज होते हैं मिस्टर चेयरमैन ये कलेक्टिवली हमारी कॉन्शियंस को जाग जाना चाहिए अब एंड वी नीड टू स्टार्ट थिंकिंग अबाउट दीज इश्यूज मिस्टर चेयरमैन एक लीगल प्रिंसिपल है दैट वन इज प्रिज्यूम्ड टू बी इनोसेंट Until proven guilty beyond reasonable doubt. You're innocent until you're proven guilty beyond any reasonable, all reasonable doubt, Mr. Chairman. Is karwai mein jo CTDs ne yahan ki, it's plainly a cold-blooded murder here. It's an extrajudicial killing. I appreciate the great service our law enforcement agencies are doing in the country by protecting us, giving us, providing us a safe, environment law and order mein badi behtri aayi hai but mr chairman ek minute ke liye and before going into the question of whether the person here was a terrorist or not even if he were beyond reasonable doubt a terrorist here a hardcore terrorist over here the manner in which this killing was carried out does it justify even that why could we have not opted for better ways Why could we have not stopped the car? Why could we have not sent out convoys of two or three cars to round up this particular car? Why could we have not injured him in the leg or in the foot?
If I were a member of the CTD or a law enforcement agencies or a member of the intelligence agencies over here, I'd like to advise them for a terrorist who is जो इतना एक संगीन रिस्क है स्टेट के लिए कि उसको मारना, टारगेट किलिंग करना, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग करना इतना जरूरी है, क्या उसको कैप्चर करके और इंफॉर्मेशन लैक द कैपेसिटी? Then that is something that we need to work towards. And I would join the House in demanding a meaningful accountability over here, not a mere JIT report, जो कि इसको एक वक्ती तौर पे दिलासा दे दे कौम को, हम बैठे रहें और फिर एक कवर अप ऑपरेशन के तौर पर वो रिपोर्ट सामने आ जाए. लेट देयर बी नो स्केपगोट्स हियर मिस्टर चेयरमैन, नॉट लाइक व्हाट वी रिसेंटली सॉ. आई डोंट नो इफ द एनालॉजी इज द राइट एनालॉजी हियर और नॉट, बट इन केस ऑफ द एलएनजी इंपोर्ट ऑर्डर, जहां पे दो एमडीज को स्केपगोट बनाया गया और उनको उनकी नौकरी से हटाया गया और जो एक्चुअल कल्प्रिट से उन तक बात कभी पहुंची नहीं और उनको कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया गया. दिस इज टू सीरियस अ कंसर्न मिस्टर चेयरमैन, एंड आई वुड लाइक टू एडवाइस आर गवर्नमेंट, आर मिनिस्टर्स हु आर सिटिंग हियर, एंड वी हैव सम ग्रेट मिनिस्टर्स सिटिंग ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ओवर हियर, वी रियली कैन हैव नो सस्टेन जस्टिस मिस्टर चेयरमैन विदाउट ड्यू प्रोसेस, एंड इट इज दोज प्रोसेस